आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो को पूरा देखें, पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने के लिए नीचे बने रेड बटन पर क्लिक कर दें और इसके बाद इस बेल पर भी क्लिक कर दें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो के अपडेट लगातार मिलते रहें। हिचकी रोकने का घरेलू उपाय। फ्रेंड्स, हिचकी ज़्यादा आने पर 1 गिलास पानी में थोड़ा सोडा मिलाकर पीने से हिचकी बंद हो जाती है। मूली के पत्ते खाने से हिचकी आना ठीक हो जाता है। फ्रेंड्स, प्याज को काटकर उसमें थोड़ा नमक मिलाकर खाने से हिचकी आना बंद हो जाता है। हिचकी ज़्यादा परेशान कर रही हो तो थोड़ा सा गर्म दूध पी ले, इससे हिचकी आना तुरंत बंद हो जाएगा। अदरक को हल्का छील कर खाएं, इससे हिचकी आना बंद हो जाता है। फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस लाइक बटन पर क्लिक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे बने रेड बटन पर भी क्लिक कर दें।